बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं हूं मिसेस खान और आप देख रहे हैं कुकिंग विद मिसेस खान। आज हम बनाएंगे मटर पुलाव, बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से, और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा और टेस्टी इंशाल्लाह ताला। मेरे पास 2 किलो चावल हैं तकरीबन, बासमती चावल। उसको मैंने धोकर अच्छे से आधे घंटे के लिए भिगोकर रख दिया, तब उसका पानी रिमूव कर लिया। तकरीबन आधा किलो मटर के दाने हैं, 2 अदद टमाटर हैं सुरख रंग के, और 4 से 5 हरी मिर्चें हैं। ये गरम मसाला है मिक्स, इसमें 3 तेज़पात के पत्ते हैं, और इसी तरह 1 चम्मच जो है वो मिक्स गरम मसाला है। और यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं, और तकरीबन 1 कप के करीब ऑयल डाला है। अब इसको मैं इतना इसमें फ्राई करूँगी कि प्याज हमारे हैं अच्छे से ब्राउन हो जाए। फिर मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ कि हमने क्या करना है। वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखिएगा, कोई भी चीज़ स्किप ना कीजिएगा, ताकि आपकी रेसिपी जो है वो सेम रहे। जी ये देखिए, प्याज जो है लाइट ब्राउन हो चुका है। अगर आपको पुलाव का कलर ज़्यादा डार्क चाहिए तो आप प्याज को डार्क ब्राउन भी कर सकते हैं। अब इस स्टेज पर मैं डालूंगी 2 टेबलस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी 1 से 2 मिनट के लिए इसमें अच्छे से भूनूंगी, ताकि ये भी अच्छे से ब्राउन हो जाए। जब हम प्याज और अदरक लहसुन जो हमारा भून चुका है, अब मैं इसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 4 टेबलस्पून के करीब मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है, और 3 टीस्पून इसमें मैंने रेड चिली पाउडर ऐड किया है। आप जो है स्पाइसेस जो है वो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस स्टेज पर गरम मसाला भी इसके अंदर ऐड कर देंगे, साथ ही चम्मच चलाते रहेंगे, और साथ ही इसमें हम ये टमाटर और हरी मिर्ची भी ऐड कर देंगे, और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा मसाला जो है वो जले नहीं। और तकरीबन 3 से 4 मिनट के इसको अच्छे से भूनूंगी, और उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ। जी साथ ही हम इसके अब मटर ऐड कर देंगे। इसको 1 से 2 मिनट इसके अंदर अच्छे से भूनेंगे, ताकि ये अच्छे से इसमें भून जाए। फिर हम अब जो है नेक्स्ट स्टेप करते हैं। जी ये देखिए, मटर हमारे मसाले में अच्छे से भून चुके हैं। मैं पानी ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पानी अंदाजे से ऐड कर रही हूँ। आप जो है अगर 1.5 किलो चावल है तो तकरीबन 2.25 किलो जो है इसमें आप पानी ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि ये मेरे पास बासमती चावल हैं, तो इसमें मैं इतना ही पानी ऐड करूँगी ताकि हमारा पुलाव जो है वो खिला खिला बने। अब मैं इसको बॉयल आने तक ढक्कन ढक कर छोड़ दूँगी, ताकि इसको 1-2 बॉयल आ जाए। उसके बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। जी तकरीबन बॉयल आते हुए 1 से 2 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम चावल ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इसको हम हल्के हाथ से मिक्स इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर आप इसमें नमक और मिर्च जो है वो टेस्ट कर सकते हैं। अगर कम हो तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। तकरीबन 5 मिनट हो चुके हैं। अब ये देखें, इसमें हल्का हल्का जो है वो नमी सी हल्की हल्की रह गई है। अब मैं इस स्टेज पर इसको दम पर रख दूँगी। इसके नीचे मैं तवा जी तवा मैंने नीचे रख दिया है। अगर आपके पास जो है मोटे पैंदे वाला वो देचका है तो फिर आपको तवा रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने इसके नीचे तवा रखा है। तकरीबन मैं इसको 10 मिनट पर मीडियम टू लो फ्लेम पर दम पर रख दूँगी। फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। जी तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पुलाव कितना ज़बरदस्त बना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें हमारे चावल कितने खिले खिले बने हैं। ये देखें माशाल्लाह हमारा चावल एक एक दाना और खिला हुआ बना है। अब मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इस तरह रायते के साथ इसको खाएं और इंजॉय करें, या सैलेड के साथ। जहाँ भी रहें खुश रहें, खुशियाँ बांटें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर, हमारे घरों पर खसूसी रहम और करम फरमाए। आमीन। अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।